तो देख सकते हैं RJ45 क्रिम्पिंग कैसे करते हैं टेक्नीशियन। सबसे पहले तो एक कैक्सिस केबल ले लो अच्छा सा प्योर कॉपर का, फिर एक अच्छा सा क्रिम्पिंग टूल ले लो और जिस तरह से भाई बता रहे हैं उसी तरह करते रहो स्टेप बाय स्टेप, तो आपको जैक लगाना आ जाएगा ऐसा।